Today's inspiration. Mistakes are a part of a life, but the courage to accept them is in a very few people. गलतियां जीवन का एक हिस्सा है, पर इन्हें स्वीकार करने का साहस बहुत कम लोगों में होता है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भोला प्रसाद और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल भोला फिटनेस। आज सभी को हैप्पी रिपब्लिक डे। आज का जो वीडियो है वो बलगम वाली खांसी के बारे में, जो इस टाइम काफ़ी लोगों को हो रहा है सर्दियों में। इस बारे में इस वीडियो में चर्चा करूंगा। तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को आप लाइक कीजिए। कुछ पूछना बताना तो आप मुझे नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स भी कर सकते हैं। तो लेट्स स्टार्ट। बलगम वाली खांसी में बार बार कफ बनता है और ये गले में इन्फेक्शन होने की वजह से भी बलगम वाली खांसी शुरू हो जाती है। अगर ये खांसी का सही समय पर इलाज नहीं किया जाए तो ये बहुत सारी बीमारियों का रूप ले सकती है, जैसे गले का इन्फेक्शन, फेफड़ों का इन्फेक्शन, टॉन्सिल होना, दमा का रूप लेना और भी कई तरह की बड़ी बड़ी बीमारियां हो सकती है। तो बलगम वाली खांसी में घरेलू नुस्खे में आप क्या क्या कर सकते हैं, इस बारे में आपसे मैं इस वीडियो में चर्चा करूंगा। तब तक आप वीडियो में पढ़ें। अगर आपको बलगम वाली खांसी हो रही है तो आप क्या करेंगे, रात को सोने से आधा घंटा पहले 1.5 चम्मच शहद आप खाएंगे। इससे कफ कम बनता है। या फिर आप साथ में ये भी कर सकते हैं कि या तो आप शहद वाली चाय पिएंगे या फिर आप नींबू वाली चाय पिएंगे। इससे भी कफ में काफी आराम मिलता है और कफ कम बनने की वजह ये है। तो आप शहद या नींबू का चाय या फिर 1.5 चम्मच शहद रात को सोने से पहले यूज कर सकते हैं। विटामिन सी हमारी इम्यूनिटी को मजबूत करता है और वायरस में सुधार लाने के लिए, संक्रमण से बचने के लिए आपको दिन में कम से कम 2 बार संतरा खाना है या फिर संतरे का जूस पीना है। लेकिन कोशिश ये करेंगे कि आप उसे ठंडा करके न खाएं या ठंडा करके न पिए, थोड़ा नरम कर लें। तो ये आपके लिए वायरस से लड़ने के लिए और आपके इम्यूनिटी को मजबूत करने के लिए बहुत फायदेमंद होता है संतरा। अपने श्वसन नली यानी सांस की नली को साफ रखने के लिए आपको सादे पानी का गर्म करके उसे भाप लेना बहुत जरूरी है। इससे आपके छाती या फेफड़ों में भी आराम मिलता है और नाक की जो नली है वो भी खुल जाती है, यानी नाक और गले का जो इन्फेक्शन होता है उसमें भी आपको काफी आराम मिलता है। तो आप भाप लेना भी। गले में हो रहे इन्फेक्शन के लिए गर्म पानी में 1 चुटकी नमक डालकर अगर आप उसका गरारा करते हैं तो ये गले के इन्फेक्शन के लिए रामबाण इलाज है। जी हाँ, आप इसे दिन में 2 टाइम अगर करते हैं, सुबह उठने के बाद और रात को सोने से पहले, तो ये आपके गले के इन्फेक्शन के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है घरेलू नुस्खे में। तो आप नमक वाले पानी, गर्म पानी में गरारा जरूर करने की कोशिश। अपने आप को ऐसे समय में हाइड्रेट रखने की कोशिश करें। हाइड्रेट यानी कि आपको पानी खूब सारा पीना है। इससे आपके गले का जो कफ है वो पतला हो जाता है। और साथ ही साथ आप अदरक का जूस या फिर अदरक का चाय जरूर पिए, ये भी आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। नींबू और शहद का प्रयोग आपको गले के इन्फेक्शन और टॉन्सिल के लिए बहुत फायदेमंद होता है। साथ ही साथ लौंग या फिर अदरक का चाय भी आपके गले के इन्फेक्शन, खांसी, बलगम में बहुत फायदेमंद होता है। तो आप इन सब का प्रयोग करके अपने खांसी, बलगम वाली को ठीक कर सकते हैं। तो ये था बलगम वाली खांसी और सर्दी जुकाम से रिलेटेड कुछ छोटी सी जानकारी जो आपको आपके जुकाम खांसी से आपको ठीक रखेगी। आई होप आपको ये वीडियो कुछ पसंद आया होगा। मेरे वीडियो देखने आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।